हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आशा करते हैं अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, ये टाइप सी का चार्जिंग जैक है। ये आपका, इसमें हम आपको दिखाएंगे कि कैसे इसका जैक को हम लगाते हैं। अगर ये लगाने समय ये अगर आपका अल्ट्रेशन हो जाए तो इसका रांगा को हम कैसे अब निकालते हैं सील्ड वायर की मदद से। तो आप ध्यान से देखते रहिए और देखिए कि हम टाइप सी जैक को कैसे लगाते हैं और लगाने समय क्या क्या सावधानी रखना है, वो सब भी आपको बताएंगे। तो देखिए, बने रहिए वीडियो में।